ओके, डी डब्ल्यू हेलो कम ऑन कम ऑन, म्यूट द माइक, म्यूट द माइक बेटा, एवरीबडी म्यूट द माइक, एवरीबडी म्यूट देयर माइक। ओके, सो एम आई ऑडिबल टू एवरीवन? आई गॉट योर अटेंडेंस, एवरीथिंग एवरीथिंग। सो बिफोर बिगनिंग टुडे, व्हाट वी आर गोइंग टू डू इज बेटा, we'll discuss. Actually, I received some queries, some problems from your side that sir, what is this, what is HDD, what is SSD. So guys, I would like to ask you one simple question. Here is the text I have given to you. I have given you a small homework of reading in which I ask you to read about each and everything which is given here up to HDD and SSD. So how many of you have done this? Write in the comment section, beta. Okay, before starting our class, we'll just decide few things. Very clear things. What? Before starting every class, you know, I'll ask you some questions depending upon the topic which I will give you to read in my previous class, hai na? So likewise, in the previous class, I have given you some topics that so that you could go and read it once. So when you will come back on next session, we'll be able to get it. Okay. So last time, yes, I'm getting a good reply from people. Yeah. So those people have found that those who are asking, sir, what is HDD? What is SSD? Many of them have not even read the book, है ना? They do not even tried. Once I told them कि go and read the book, they went through the book, they have seen some headlines and they have posted, sir, what is HDD? Boss, it is very clearly written over here. What is HDD? Many of you have asked me about HDD. So if you might have gone through this, it is written here clearly. HDD stands for hard disk drive. It is a collection of rotating magnetic disks that are read by mechanical head, which is used to perform read oblique write operations. So that's what it is, beta. Whatever data I'm providing to you, everything is present over there only. What is required? I want you to go and read it. Hai na? Each and everything is available with us on internet nowadays. Each and every query is available with us on internet. If there is any genuine doubt you are finding out here, please, I mean, you know, that doubt is invited, kindly invited. I'm ready to answer you the genuine doubts. I really don't want that you must ask, sir, what is computer? And I'll tell you definitely, but not in a way where we'll disturb complete class, right? So you can simply WhatsApp me about any personal query like this, and we can discuss over there so that I could be able to tell you the exact things. So let us decide some rules for our class. Let us proceed with that. Once I'll come in the class, before quitting the class, I'll give you some sort of reading work which I want you to do it, है ना? तो ये आप करके ही नेक्स्ट क्लास में आओगे. इससे क्या होगा, इट विल हेल्प यू इन सो मेनी वेज दैट वी विल नॉट डिस्कस दिस राइट हियर राइट नाउ. बट अपार्ट फ्रॉम दैट, यू विल मार्क योर अटेंडेंस एट
सैनिक स्कूल चंद्रपुर अटेंडेंस, आई हैव शोन यू द लिंक, आई हैव थ्रो द लिंक, आई हैव थ्रोन द लिंक इन दिस कमेंट सेक्शन ऑल्सो. दोज हु आर नॉट एबल टू फाइंड, दे कैन जस्ट स्क्रॉल इट अप एंड फाइंड इट. द लिंक इज देयर फॉर माई क्लास ओनली, दे कैन गो एंड क्लिक हियर एंड हियर दे कैन राइट डाउन देयर नेम, क्लास, सेक्शन, सब्जेक्ट, रोल नंबर एंड सबमिट द अटेंडेंस. इट इज वेरी इजी, वेरी हैंडी, वेरी मीन्स यू नो इजी टू अंडरस्टैंड. ओके, सो आई थिंक इंट्रोडक्शन इज ओवर टिल नाउ. लेट अस मूव ऑन टूवर्ड्स अवर टॉपिक. आवर टॉपिक वॉज कंप्यूटर हार्डवेयर. वी हैव प्रेटी डिस्कस्ड अबाउट ईच एंड एवरी पॉसिबल थिंग विच वी नो अबाउट कंप्यूटर इन आर प्रीवियस सेशंस. And from today, what we are going to do is we are going to move towards the actual extract of the content of the chapter. It means what? इतना सारा जो मैंने बोल दिया इसका मतलब होता है अभी चलते हैं अपना पढ़ाई शुरू करते हैं. देखते हैं what is given in our chapter first. Okay, so our first chapter name is computer hardware. Each one of you knows that the first generation computer was ENIAC. It was built with vacuum tubes. After that, computers can be classified into some generations. This thing also you know. And, on the hardware and software technology used in building a computer, yes, we know that also because we have discussed in previous class what is hardware, what is software, you know. After that, I have told you when somebody is talking about hardware to you, there are two type of hardware. That is internal hardware जो CPU के अंदर होता है, जो हमें दिखता नहीं है बट पूरे कंप्यूटर को रन कर रहा है. एंड वॉट इज एक्सटर्नल हार्डवेयर, इज एक्सटर्नल हार्डवेयर लाइक मॉनिटर, देन कीबोर्ड, यू नो दिस ऑल थिंग्स. ओके, सो लेट्स गो थ्रू द इंटरनल हार्डवेयर सेक्शन फर्स्ट बिकॉज ultimately computer hardware, when somebody will ask you or somebody will talk you about computer hardware, first he want to know about the exact internal hardware. He is not talking about the keyboard or mouse or anything else. So let us go and think about internal hardware. So basically our today's class is about hardware. There are two types of hardware. Number one is internal hardware. Number two is external hardware. So before moving towards these two types, I would like to tell you these two are the intrinsic part, mana important part of that computer hardware system. So first we'll look over this internal hardware and second we'll move on to external hardware. So let us see what is internal hardware. Fine. So internal hardware consists of components that are inside the computer cabinet. So what is cabinet here? Cabinet means CPU beta. So the components which are inside the CPU, we say them internal components of computer, or we simply call it as internal hardware. So have you ever tried to see what is inside that box? We call it as CPU. So beta, there are few things. There is a set of electronic devices which are screwed on a cabin. That is why it is called as cabinet. So the first component and first most essential component which we can think of is motherboard. So I have told you sabhi acche acche devices, bade bade devices, sabhi electronics devices, almost every electronic device which has some functionality that has its own motherboard. Like even your digital watch can have a motherboard, your computer have a motherboard, your laptop have a motherboard, your phone have a motherboard,
एवरी डीसी डिवाइस लाइक डायरेक्ट करंट से चलने वाले डिवाइस में एक मदरबोर्ड होती है. तो सर व्हाट इज दिस डीसी एंड एसी मींस? तो यू माइट बी रिमेम्बरिंग बेटा, वी हैव लर्न दिस इन साइंस इन स्टैंडर्ड. व्हाट इज डायरेक्ट करंट, व्हाट इज अल्टरनेटिंग करंट, है ना? तो डीसी एक करंट होता है, एक टाइप का करंट होता है जो एक सिंगल फ्रीक्वेंसी से फ्लो होता है हमेशा. और अल्टरनेटिंग करंट वो होता है जिसको एक फ्रीक्वेंसी होती है जो हमेशा हॉप करता है, जो हमेशा ऑक्सीलेट करता है एक पिक वोल्टेज से हाई पिक से लो पिक तक. सो दिस इज अ काइंड ऑफ कंसेप्ट. और हम लोग बेसिकली जब भी इलेक्ट्रॉनिक्स डिवाइसेस के बारे में पढ़ते हैं, हम लोग डीसी करंट के बारे में पढ़ते हैं, डीसी करंट पर रन होने वाले डिवाइसेस के बारे में पढ़ते हैं. तो बेसिकली अगर किसी ने आपको ये पूछा कि सर कंप्यूटर एक डीसी डीसी करंट पे चलने वाला डिवाइस है या एसी करंट पे चलने वाला डिवाइस है, तो बेसिकली ये फंक्शनैलिटी जो होती है इस कंप्यूटर की, ये होती है डीसी करंट पे. तो डीसी करंट आने वाले हर डीसी करंट पे चलने वाले डिवाइस में एक मदरबोर्ड होती है जो उसकी फंक्शनैलिटी को एनहांस करती है. दैट इज आर मेन पॉइंट टू टेल यू अबाउट दिस ऑल, है ना? तो ये डीसी करंट पे चलने वाली मेन बोर्ड जो होती है, ये होती क्या है? तो बेसिकली ये मेन बोर्ड जो होती है, दिस इज व्हाट द मेन बोर्ड इज. दिस इज अ प्रिंटेड सर्किट बोर्ड. प्रिंटेड सर्किट, सर्किट माना यू माइट हैव हर्ड दिस वर्ड सर्किट विद समवन. अपनी डेली लाइफ में भी आपने सुना होगा सर्किट. सर्किट माना बेसिकली एक कॉम्बिनेशन ऑफ कंपोनेंट्स जैसे रेजिस्टेंस, इंडक्टेंस एंड कैपेसिटेंस. तो इन सभी कंपोनेंट्स को अगर हम लोग कंबाइन करके चले तो उससे एक सर्किट बनता है. और ऐसे किसी सर्किट से इस टाइप का एक बोर्ड बनता है जिस बोर्ड को कहा जाता है मदरबोर्ड. ये मदरबोर्ड काफी मीन्स यू नो ये अगर आप पास में इसको लेके देखिए तो आपको कई बार ऐसा दिख सकता है इसमें बहुत सारी यू नो यू माइट बी एबल टू सी बहुत सारा बारीक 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 डिटेलिंग कुछ ना कुछ उस पर लगा हुआ होता है. सेकंड साइड से इसके एक सोल्डरिंग हुई होती है, ऐसे चिपकाया चिपकाया जैसा होता है. तो कभी भी आप कोई भी मदरबोर्ड देखें तो यू मस्ट ट्राई टू ऑब्जर्व इट कि ये एग्जैक्टली क्या है, इस पे कैसा बना हुआ है, उस पे क्या लिखा हुआ है. सो एट दैट टाइम यू विल बी एबल टू अंडरस्टैंड व्हाट एग्जैक्टली द मदरबोर्ड, है ना? तो व्हाट विल डू वंस वी डन विद दिस थिंग, आई विल ट्राई टू शो यू अ मदरबोर्ड फिजिकली एंड डोंट वरी अबाउट दैट, विल गेट इट. यस. सो वंस अगेन पीपल आर आस्किंग मी, या वंस अगेन पीपल आर आस्किंग मी व्हाट इज यूपीएस. बट यूपीएस इज अ डिवाइस व्हिच इज यूज्ड टू गिव बैकअप पावर सप्लाई. व्हाट डू यू मीन बाय बैकअप पावर सप्लाई? आई हैव अ कंप्यूटर, जैसे मेरा लैपटॉप होता है. लैपटॉप, व्हाट हैपेंस विद लैपटॉप, इवन दो माय पावर गेट्स ऑफ, इवन दो माय पावर गेट्स स्विच्ड ऑफ फ्रॉम आउटसाइड, मीन्स लाइक अगर मेरे एडाप्टर में पावर नहीं आ रहा है, घर पे फैन नहीं चल रहा है, कूलर नहीं चल रहा है, कुछ नहीं चल रहा है, फिर भी अगर लैपटॉप के अंदर जो बैटरी होती है वो अगर चार्ज रहती है तो लैपटॉप पे हम काम कर सकते हैं. लाइकवाइज यूपीएस एक ऐसा डिवाइस है जो एक डेस्कटॉप कंप्यूटर को हम लोग अटैच करते हैं, जिससे अगर लाइट चली भी जाती है तो हमारे कंप्यूटर पे हमने जो काम किया हुआ है उसको हम लोग मिनिमल टाइम में सेव करके अपना काम बचा सकते हैं. इस काम के लिए वो यूपीएस यूज होता है. यूपीएस इज अ डिवाइस, वंस अगेन दैट इज अ इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस. अथर्वा आई विल गिव यू द आंसर बेटा, जस्ट वेट अ मिनट, है ना? या प्रिंटेड सर्किट डिवाइस, देयर इज नथिंग लाइक प्रिंटेड सर्किट डिवाइस. या पीसीबी मींस प्रिंटेड सर्किट बोर्ड बेटा, दैट्स व्हाट आई हैव टोल्ड यू बिफोर सम टाइम. इट इज रिटन ओवर हियर आल्सो, प्रिंटेड सर्किट बोर्ड. सो प्रिंटेड माना समथिंग विच इज प्रिंटेड अपॉन, सर्किट मीन्स इलेक्ट्रॉनिक सर्किट, और बोर्ड माना सिंपल कार्डबोर्ड जैसा होता है. इट मीन्स दैट इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट जिस पे बैठे हुए हैं ऐसा एक बोर्ड, इसे कहते हैं प्रिंटेड सर्किट बोर्ड. या सो दिस इज नॉट आवर पॉइंट ऑफ डिस्कशन. बेसिकली द मेन इंपॉर्टेंट थिंग वी वॉन्ट टू नो इज दिस मदरबोर्ड. तो वॉट इज मदरबोर्ड? बेसिकली मदरबोर्ड ये बना होता है, लुक दिस इज हाउ मदरबोर्ड लुक्स लाइक ऑफ कंप्यूटर. आई थिंक दिस मस्ट बी अ मदरबोर्ड ऑफ यू नो इट इज अ मेक ऑफ एमएसआई और समथिंग, गीगाबाइट नाम का एक कंपनी है, उनका मेक है.
जहाँ पे आप ये देख पा रहे हो, ये सीपीयू होता है, सीपीयू यहाँ पे माउंट किया जाता है। आफ्टर दैट यहाँ पे आप अगर देख रहे हो तो दिस इज कॉल्ड एज हीट सिंक। हीट सिंक मीन्स, हीट सिंक मीन्स अगर कंप्यूटर में जब भी कुछ गर्म होता है, कंप्यूटर में जब भी, क्योंकि हम लोग प्रोसेसेस करते हैं तो कंप्यूटर में हीट जनरेट होती है, और वो हीट जनरेट होने के बाद उस हीट को डेविएट करने के लिए, क्योंकि कंप्यूटर लेना उस गर्मी से, ये हीट सिंक नाम का डिवाइस यूज होता है। उसी तरह से यहाँ पे कई सारे स्लॉट्स हैं, ये कई सारे पोर्ट्स है ना, ये जो कंपोनेंट्स आप देख रहे हो ये सब इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट्स है। तो लाइकवाइज दिस एवरीथिंग कंबाइनली क्रिएट्स अ मदरबोर्ड, अ कंप्यूटर मदरबोर्ड, है ना। कोई एक कंपोनेंट को कंप्यूटर मदरबोर्ड नहीं कहते हम। जब व्हेन वी सी दिस ईच एंड एवरीथिंग गेट्स कंबाइंड विथ ईच अदर ऑन दिस बोर्ड, यू नो, ये ग्रीन वाला जो बोर्ड है ना, ये वाला, ये पोर्शन, ये पूरा, ये जो बोर्ड है कार्डबोर्ड जैसा बोर्ड, इस पे जब इन सब चीजों को हमने अटैच कर दिया तो दैट बोर्ड इज कॉल्ड एज प्रिंटेड सर्किट बोर्ड। आई थिंक द आइडिया इज नाउ प्रेटी क्लियर विथ यू। इफ स्टिल नॉट क्लियर विथ यू देन गो एंड विकिपीडिया अबाउट इट अ बिट, अदरवाइज मैसेज मी इन माई व्हाट्सएप ग्रुप, है ना। इट लुक्स लाइक अ सीटी बट इट इज नॉट सीटी बेटा, बेसिकली इट इज प्रिंटेड सर्किट बोर्ड। या सो एनी अदर क्वेरी टू यू, गो एंड डोंट यू नो डोंट इंटरप्ट अदर्स इन दिस क्लास, गो एंड टेक्स्ट मी इन व्हाट्सएप सो दैट आई विल बी एबल टू अंडरस्टैंड योर क्वेरी एंड आई विल बी एबल टू गिव यू द फर्दर एक्सप्लेनेशन रिगार्डिंग दिस। तो आफ्टर दैट, जैसे हमने अभी देखा था इसमें कि सीपीयू एक चीज होती है, सीपीयू इज लाइक सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट विच वी हैव लर्न अबाउट इन आवर प्रीवियस क्लास ऑल्सो। लाइक इन आवर सीपीयू देर आर फ्यू कंपोनेंट्स, है ना, देर आर फ्यू कंपोनेंट्स विच वी हैव लर्न अबाउट, लाइक इट हैज सीपीयू हैज एयू एएलयू सीयू एएलयू एंड एमयू, थ्री कंपोनेंट्स वेयर देयर। आई थिंक यू माइट बी रिमेम्बरिंग दिस। दिस सीपीयू इज माउंटेड ओवर दिस मदरबोर्ड, बट नॉट ओनली सीपीयू, देर आर सो मेनी अदर कंपोनेंट्स विच आर माउंटेड ऑन सीपीयू। तो लेट अस मूव ऑन टू अवर नेक्स्ट टॉपिक विच इज मेमोरी। सो व्हाट इज मेमोरी फॉर अ ह्यूमन बींग? व्हाट इज मेमोरी? मेमोरी मीन्स एक ऐसी जगह जहाँ पे हम लोग कुछ स्टोर करते हैं। अगर इफ यू नो अगर मुझे कुछ याद नहीं आ रहा है तो मैं बोलता हूँ अरे यार मेमोरी से निकल गया, अब भी याद किया था, मेमोरी से निकल गया। सो मेमोरी से निकल गया मीन्स कहाँ से निकल गया? फिर जहाँ स्टोर होना चाहिए था वहां से निकल गया, है ना। सो वेन एवर वी टॉक अबाउट मेमोरी इन केस ऑफ कंप्यूटर, इट मीन्स दैट द प्लेस वेयर वी स्टोर आवर डाटा। तो सर ये डाटा स्टोर करने की क्या जरूरत है? दैट कैन बी अ गुड क्वेश्चन। सर डाटा क्यों स्टोर किया जाता है? अब डाटा इसलिए भी स्टोर किया जाता है कि हम उसको वापस यूज कर सके, ये एक रीजन हो सकता है। कि अगर मैंने आज एक फाइल सेव की और मुझे वो फाइल कल भी चाहिए, तो मुझे अगर कल चाहिए तो मैं मुझे उसको सेव करना पड़ेगा। दैट्स व्हाट द रीजन इज, दैट इज व्हाई वी सेव द डाटा। और अगर डाटा सेव करना है तो सेव करने के लिए मेमोरी चाहिए, है ना। सो इट इज एज सिंपल एज दैट, जैसे खाना खाने के लिए गैस चाहिए वैसे ही डाटा सेव करने के लिए मेमोरी चाहिए, है ना। तो अगर जिस दिन गैस नहीं होएगा तो मॉम विल नॉट बी एबल टू कुक अ फूड फॉर अस, सो इट इज एज गुड एज दैट। अगर इफ इफ मेमोरी विल नॉट बी देयर, विल नॉट बी एबल टू सेव अवर डाटा इन द कंप्यूटर। सो देयर आर टू टाइप ऑफ नीड्स वेन एवर वी टॉक अबाउट नीड ऑफ मेमोरी इन अ कंप्यूटर। देयर आर टू टाइप ऑफ नीड्स इन कंप्यूटर, यस। सो देयर आर टू टाइप ऑफ नीड्स, दैट इज एक डाटा वो होता है बेटा जो डायनामिकली चेंज होते रहता है, द डाटा विच वी यूज टू रन द कंप्यूटर, द मेमोरी वी यूज टू रन द कंप्यूटर। एंड एक मेमोरी वो होती है जो डेडिकेटेडली मीन्स उसका काम ही वो है कि वो डाटा को स्टोर करके रखे, है ना। तो लाइकवाइज देयर आर टू टाइप ऑफ मेमोरीज, वी हैव लर्नड इन अ सिक्स स्टैंडर्ड ऑल्सो, दैट इज टू टाइप ऑफ स्टोरेजेस, प्राइमरी स्टोरेजेस, सेकेंडरी स्टोरेजेस। वॉट वॉज प्राइमरी स्टोरेज? प्राइमरी स्टोरेज वॉज बेसिकली मेड अप ऑफ सेमी कंडक्टर डिवाइसेस, इट वॉज वन ऑफ द फास्टेस्ट मेमोरीज, एंड द डाटा फ्रॉम दिस मेमोरीज गॉट वैनिश्ड, राइट। आफ्टर दैट इन सेकेंडरी मेमोरीज, ये दीज आर दिस काइंड ऑफ मेमोरीज इन विच वॉट एवर डाटा विल सेव, इट विल गेट सेव्ड एंड रिटेन्ड, है ना। सो दैट्स वॉट आर कंसेप्ट टू अंडरस्टैंड हियर इज। देन
what are these primary and secondary things are. Basically, primary means a memory which holds up data for specific time being, and the data in that memory will get lost once we'll switch off the computer. So what do you mean by this thing? इसका मतलब क्या हुआ सर फिर? तो ऐसी मेमोरी मीन्स ऐसा क्या है कि इसको बंद कर दिया तो ये पूरा डाटा रिटेन करती है? हाँ, सो व्हेनेवर वी वर्क ऑन कंप्यूटर वी रिक्वायर सम सॉर्ट ऑफ डाटा, वी रिक्वायर सम सॉर्ट ऑफ थिंग्स, लाइक यू नो द वे वी हैव सीन इन आवर प्रीवियस क्लास, वी हैव लर्न अबाउट सॉफ्टवेयर इन विच देर वॉज टू टाइप ऑफ सॉफ्टवेयर, दैट इज वन इज ऑपरेटिंग सिस्टम एंड सेकेंड वॉज एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर. सो टू रन द ऑपरेटिंग सिस्टम वी नीड सम मेमोरी इन विच द डाटा विल गेट लोडेड, बट वो डाटा हम स्टोर नहीं करते हैं, वो डाटा सिर्फ हम लोग कंप्यूटर को चलाने के लिए यूज करते हैं. और ये जो डाटा स्टोर होता है, ये स्टोर होता है प्राइमरी मेमोरीज में. सो वन ऑफ द गुड एग्जाम्पल ऑफ प्राइमरी मेमोरीज रैम. यस, वोलाटाइल नॉन वोलाटाइल, यू मस्ट बी रिमेम्बरिंग दिस आई नो, बिकॉज यू नो ये हमने बहुत बार किया था. इट इज अ टाइप ऑफ वोलाटाइल मेमोरी, इट लॉसेस इंफॉर्मेशन व्हेन द पावर सप्लाई इज कट, ईच एंड एवरीथिंग. या आई एम गेटिंग इट, है ना? तो यू नो दिस कंसेप्ट इज प्रिटी सेम एज दैट वी हैव लर्न इन आर प्रीवियस क्लास. सो देर इज नथिंग टू मच हार्ड एंड देर इज नथिंग लाइक कि बहुत इसमें कुछ नया और बहुत बड़ा पढ़ना है. वही वही बातें हैं बेटा, फर्स्ट चैप्टर में आपके वही वही रिपीटेटिव बातें हैं. बट व्हाट वी आर डूइंग हियर, वी आर गोइंग टू ब्रश अप आवर मेमोरीज व्हिच वी हैव लर्नड इन आवर प्रीवियस क्लासेस हियर. सो आवर नेक्स्ट इज रोम. रोम मींस, रोम इज, कैन एनीवन एनीवन प्लीज प्लीज, आई वांट आंसर्स फ्रॉम योर साइड. आई विल तो टेल यू ईच एंड एवरीथिंग. कैन एनीवन टेल मी अबाउट रोम? या एग्जैक्टली, इट इज अ काइंड ऑफ मेमोरी, बट या दैट इज नॉट रैंडम ओनली, दैट इज व्हाट रीड ओनली मेमोरी. सो व्हाट डू यू मीन बाय रीड ओनली? रीड ओनली यू नो प्रीटी सिंपल टू अंडरस्टैंड. रीड ओनली मींस एक ऐसी मेमोरी जिसको हम लोग सिर्फ रीड कर सकते हैं बट राइट नहीं कर सकते. व्हाट डू यू मीन बाय रीड एंड राइट? रीड एंड राइट मींस अगर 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 मैं एक फाइल बनाऊ, पावर पॉइंट बनाऊ, या फिर मैंने एक पावर पॉइंट डाउनलोड किया इंटरनेट से, और मैं उस पावर पॉइंट को सिर्फ देख सकता हूँ, मैं उसको एडिट नहीं कर सकता. फॉर एग्जाम्पल पीडीएफ, पीडीएफ फाइल को मैं विदाउट स्पेशल टूल्स एडिट नहीं कर सकता, सिर्फ रीड कर सकता हूँ, दैट इज रीड ओनली. सो ये जो मेमोरी होती है ना रोम, ये भी इस टाइप की मेमोरी होती है कि इसके अंदर आने वाला डाटा आप सिर्फ रीड कर सकते हो, आप उसको राइट नहीं कर सकते, माना वो डाटा को आप बढ़ा नहीं सकते हो, लाइक पीडीएफ. यस यस यस, है ना? तो इट इज एज गुड एज दैट. आफ्टर दैट इट इज वेरी इजी टू अंडरस्टैंड व्हाई दिस मेमोरीज आर यूज्ड. सर ऐसी कौन सी ऑपरेशंस होती है जिनको राइट नहीं करना पड़ता है? तो एक कंप्यूटर को, जब वेन एवर वी लुक एट द कंप्यूटर, देर आर वेरी बेसिक ऑपरेशन लाइक कंप्यूटर को स्टार्ट करना. सो कंप्यूटर मस्ट अंडरस्टैंड कि व्हेन समबडी विल प्रेस द स्टार्ट की, उसको क्या करना है. ऐसी इंफॉर्मेशन तो उसको हमेशा पता रहनी चाहिए जो कोई और उसको आके छेड़ भी ना सके, है ना? ऐसा होगा तो ही कंप्यूटर बटन दबाने के बाद चालू होगा. अदरवाइज अगर इफ आई विल बी एबल टू राइट माई ओन प्रोग्राम इन दैट, तो मैं तो ये भी कर सकता हूँ कि बटन दबाने के बाद कंप्यूटर चालू होके बंद हो जाएगा. यू नो दैट्स व्हाट आई मीन टू से, लाइक वी कैन प्रोग्राम एनीथिंग व्हिच इज अनवांटेड और व्हिच कैन नॉट बी दैट श्योर, दैट प्रीटी क्लियर फॉर कंप्यूटर टू अंडरस्टैंड. सो ये हम लोग ना कर पाए, इसीलिए कंप्यूटर में कुछ ऐसी मेमोरीज दी जाती है जो जिनमें डाटा ऑलरेडी सेट है और वो डाटा को आप चेंज नहीं कर सकते हो. सो सच मेमोरीज आर कॉल्ड एज रोम मेमोरीज. तो सर ये रोम बेसिकली कौन सी मेमोरीज है? यू माइट बी रिमेम्बरिंग वी हैव लर्न अबाउट बायोस, BIOS, बायोस. देन आफ्टर दैट यस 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 बायोस. सो बायोस वॉज द मेमोरी जो कंप्यूटर को बताती थी कि सर आपने बटन प्रेस करने के बाद हाउ कंप्यूटर विल रिएक्ट, है ना? सो सच मेमोरी इज कॉल्ड एज रोम, मीन्स दैट इज रीड ओनली मेमोरी. रीड ओनली मीन्स वी कैन नॉट राइट एक्स्ट्रा
डाटा इन दैट मेमोरी, है ना। ओके, लेट अस मूव ऑन टू आवर नेक्स्ट टॉपिक, वन ऑफ वेरी इंटरेस्टिंग टॉपिक, वन ऑफ फेवरेट टॉपिक ऑफ यू एवरीवन इन द लास्ट ईयर, दैट इज सीपीयू। सो व्हाट डू यू मीन बाय सीपीयू? सीपीयू इज सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, मीन्स सेंट्रल माना जो कंप्यूटर के पूरे सिस्टम का मध्य बिंदु होता है, केंद्र बिंदु होता है, सेंट्रल होता है। इसी से मीन्स आने कंप्यूटर में आने वाली माना इनपुट इसी में आता है और इसी से आउटपुट जनरेट होके कंप्यूटर को मिलता है। सो दैट हम लोग इसमें मीन्स इसमें सिंपल समझ सकते हैं। सो सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट इज अ यूनिट व्हिच इज रिस्पॉन्सिबल टू गेट इनपुट फ्रॉम द यूजर एंड जनरेट आउटपुट फॉर यूजर, है ना। दैट इज वाई इट इज कॉल्ड एज सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। एक तो सेंटर में भी आ गया क्योंकि इनपुट और आउटपुट के बीच में आ गया, और प्रोसेसर मीन्स आने वाले इनपुट को प्रोसेस करके आउटपुट में कन्वर्ट करने वाला जो यूनिट है, दैट इज कॉल्ड एज सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, है ना। सो लास्ट ईयर वी हैव सीन अबाउट सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। इन दैट वी हैव सीन अबाउट इट हैज फ्यू कंपोनेंट्स दैट आर कंट्रोल यूनिट, एरिथमेटिक लॉजिक यूनिट एंड कैश मेमोरी। सो वी हैव सीन दैट वेरी प्रीवियसली इन आर सिक्स स्टैंडर्ड, द ओल्ड एज सीपीयूज हैविंग कैश नॉट एम्बेडेड इन कंप्यूटर इन सीपीयू, है ना। ऐसे बड़ा सा एक कैश मेमोरी हम लोग कंप्यूटर के सीपीयू के बाजू में लगाते थे, ये हमने देखा था इमेजेस में। यस, कैचे कैच, है ना, CUMULU, यस, द मेमोरी इज बफर बिटवीन सीपीयू एंड कंप्यूटर, यस वेरी ट्रू, है ना। सो दिस कैश मेमोरी, नाउ इज व्हाट हैपेंस, दिस कैश मेमोरी इज एम्बेडेड इनसाइड द सीपीयू, ये सीपीयू के अंदर हो जाता है ना। सो व्हाट एग्जैक्टली दैट मींस, दैट मींस कि अभी कैश अलग से नहीं होगा, है ना। कैश मेमोरी कौन सी होती है? बफर मेमोरी होती है विच रिसाइड्स इन बिटवीन आउटपुट डिवाइस और इनपुट डिवाइस एंड मेन मेमोरी एंड सीपीयू, विच रिसाइड्स बिटवीन मेन मेमोरी एंड सीपीयू। सो वंस अगेन, व्हाट इज मेन मेमोरी? मेन मेमोरी इज प्राइमरी मेमोरी। सो द मेमोरी विच लाइज विच एक्ट्स द बफर बिटवीन प्राइमरी मेमोरी एंड सीपीयू इज कॉल्ड एज कैश मेमोरी, है ना। यू माइट बी रिमेम्बरिंग दिस। आफ्टर दैट वन मोर क्वेश्चन अरोज देयर, व्हाट वाज मल्टी कोर मींस कोर सिस्टम। सो व्हाट डू यू मीन बाय मल्टी? फर्स्ट ऑफ ऑल आई वुड लाइक टू आस्क यू, व्हाट डू यू मीन बाय मल्टी? मल्टी मीन्स मेनी, और कोर माना, कोर माना बेटा एक्चुअली ये होता है ना, जैसे हमारा सीपीयू है। अब आज के टाइम, पहले के जमाने में क्या होता था, इन प्रीवियस जनरेशन ऑफ कंप्यूटर, एक सीपीयू के अंदर ये एक ही सीपीयू रहता था जो सारे फंक्शन एक ही साथ परफॉर्म करता था। इससे क्या होता था, मीन्स लाइक यू नो वी कैन थिंक ऑफ अ थिंग वेयर लाइक वी, अगर मेरे पास एक पाइप है और मुझे एक घड़ा भरना है ना, और उस घड़े को एक ही नल है, तो मैंने घड़ा तो भर दिया, पर उस घड़े को, घड़े में से जब पानी निकालना है तब मेरे पास एक ही नल है, तो वो कितना भी पानी भर दूं मैं उसमें, लेकिन वो नल का जितना कैपेसिटी है उतना ही पानी एक बार में बाहर आ सकता है ना। सो टू हुम सो एवर, माई वॉइस इज नॉट क्लियर, प्लीज चेक योर डिवाइस, बिकॉज एंड एवरी वन एल्स इज गेटिंग द वॉइस बेटर। प्लीज शरण, आई थिंक यू मस्ट चेक योर डिवाइस और द फ्रिक्वेंसी बैंडविड्थ, मीन्स दैट इज नेटवर्क, है ना। मीन्स यू नो इट इज गुड फॉर एवरी वन बेटा, प्लीज एक बार चेक कर लीजिए आप, इट विल कम गुड, इट विल बिकम गुड। सो वो जो नल है, मैं आई वॉज टॉकिंग अबाउट अ बिग टैंक इन विच वाटर इज स्टोर्ड, बट उसको अगर एक ही नल है तो पानी में कितना भी भर लूँ उसका प्रेशर तो उतना ही आएगा, है ना। तो सेम होता था कंप्यूटर्स के साथ, आप कितना भी उसको प्रोसेसेस दे दो एक साथ, वो उतना ही स्पीड से प्रोसेस कर पाता था जितनी उसकी कैपेसिटी होती थी, एक बार की मैक्सिमम कैपेसिटी। अब इससे काफी प्रॉब्लम होती थी क्योंकि कंप्यूटर, व्हेन एवर वी रन अ कंप्यूटर, देर आर सो मेनी प्रोसेसेस विच आई हैव टोल्ड यू इन आर प्रीवियस क्लास ऑल्सो, कि कंप्यूटर डू नॉट रन विथ वॉट वी सी
ऑन द स्क्रीन, है ना। देर आर इन द टास्क मैनेजर यू विल बी एबल टू सी देर आर सो मेनी प्रोसेसेस विच हेल्प्स अ कंप्यूटर टू रन प्रॉपरली, है ना। ये इतनी प्रोसेसेस एट द सेम टाइम दिस प्रोसेस आर रनिंग, द सर्विसेस आर रनिंग, है ना। तो इफ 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 दिस थिंग्स आर रनिंग, व्हाट वी रिक्वायर इज मेमोरी टू रन दिस प्रोसेसेस। एंड राइट नाउ यू मस्ट बी एबल टू सी देर इज 61% ऑफ मेमोरी इज गेटिंग यूटिलाइज। सो सीपीयू भी यूटिलाइज हो रहा है, दैट इज 40% ऑफ सीपीयू इज गेटिंग यूटिलाइज। सो व्हाट दिस स्टैटिस्टिक्स मीन्स कि अगर मैं इतनी एप्लीकेशंस मेरी रन हो रही है तो उसमें सीपीयू का कुछ पार्ट यूज हो रहा है, बट एक ही बार में इतनी सारी एप्लीकेशन रन होगी तो सीपीयू तो एक है, तो इतनी सारी एप्लीकेशंस को अकेला सीपीयू हैंडल करेगा तो वो तो स्लो आउटपुट देगा। तो अल्टीमेटली व्हाट यूज टू हैपन, कंप्यूटर्स वेयर गेटिंग स्लो विद द यूज ऑफ मोर हार्ड मोर सॉफ्टवेयर इन दैट, है ना। तो इसीलिए आज से पहले के टाइम के जो कंप्यूटर्स थे वो थोड़ा स्लो परफॉर्म कर पाते थे, बट आफ्टर दैट साइंटिस्ट हैव डिस्कवर्ड द कोर, मल्टी कोर सिस्टम। मल्टी कोर माना दे हैव डिवाइडेड अ सिंगल सीपीयू इनटू सो मेनी पार्ट्स, सो मेनी सेक्शंस, है ना। ओके, सो लुक, इफ दिस इज अ इंटरनल ऑफ सीपीयू, तो पहले क्या होता था, इतना डाटा अगर आ रहा है तो पूरा डाटा पहले इधर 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 इधर, इधर भर जाएगा, और अब पूरा डाटा एक साथ भर गया तो इधर से समझिए आउटपुट है, इधर से समझिए इनपुट है, और ये हमारा डाटा का फ्लो है। डाटा ऐसा आ रहा है और ऐसा होके ऐसा इसमें जमा होते जा रहा है, जैसे हमारी वर्ड की फाइल बनती है, हम लोग ऊपर से स्टार्ट करते हैं नीचे तक जाते हैं, तो डाटा इधर से आया और यहाँ से ऐसे सेट होते गया, जैसे ग्लास में पानी भरता है। एंड अगर मैं अब उस ग्लास को नीचे से ऑन कर दूँ उसको टैप लगा के, सो एट द टाइम जो व्हाट इज द स्पेस वी हैव टू रिलीज दैट डाटा, वो तो कम है, भले ही मैं यहाँ कितना भी भर लूँ। तो इससे प्रोसेसिंग स्लो होती है। दिस कंसेप्ट इज कॉल्ड एज सिंगल कोर कंसेप्ट, और वी कॉल्ड एज मोनो कोर कंसेप्ट। हियर व्हाट साइंटिस्ट्स हैव डन, दे हैव डिवाइडेड दिस सीपीयू इनटू फ्यू पार्ट्स, है ना। तो अभी क्या होगा, अभी आने वाला जो डाटा है उसकी डिपेंडिंग अपॉन द टाइप ऑफ दैट डाटा सीपीयू इज यूटिलाइज, है ना। फॉर डिफरेंट प्रोसेसेस डिफरेंट सीपीयू इज गेटिंग यूटिलाइज, इट मींस व्हाट, देर इज इंडिपेंडेंट इनपुट टू सीपीयू एज वेल एज इंडिपेंडेंट आउटपुट टू सीपीयू। इट मींस दैट जो पानी वाले नल की बात हम कर रहे थे, अब एक ही टंकी है बट हमने उसको लगा दिए 10 नल। अब 10 नल लगा देंगे तो क्या होगा बेटा, पानी फास्टली हम लोग उसको उससे आउट कर सकते हैं। वी कैन यूज, यस, देयर इज नॉट बिग सीपीयू बेसिकली, है ना। व्हाट वी हैव डन इज उसी सीपीयू में हमने पार्टीशन कर दे, या फिर ऐसे घर बना दिए, जैसे हमारे घर पे होता है ना, जैसे लाइक बेडरूम होती है, ड्राइंग रूम होती है, किचन होता है, तो इन सब चीजों का पर्पज अलग होता है। हम लोग ड्राइंग रूम में, वी कैन नॉट गो एंड कुक फूड इन ड्राइंग रूम, है ना। हम किचन में जाके नहीं सोते हैं। तो लाइक वाइज कंप्यूटर, व्हाट साइंटिस्ट हैव डन, दे हैव ऑल्सो डिड पार्टीशन इन अ सीपीयू, जिसमें एक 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 इसको उन्होंने टास्क दे दिया, मीन्स एक बड़े सीपीयू को छोटे सीपीयू बना दिए बहुत सारे, और हर एक सीपीयू को टास्क दे दिया कि आप ये काम करोगे, आप ये काम करोगे, आप ये काम करोगे, आप ये काम करोगे, है ना। सो इस एक पार्ट को, यू नो, दिस सच पार्ट कैन बी अंडरस्टूड एज अ कोर। बेसिकली आपकी अंडरस्टैंडिंग के लिए है, दिस इज नॉट एग्जैक्टली व्हाट कोर मीन्स, बट दैट थिंग कैन बी अंडरस्टूड एज कोर। सो अ पार्ट ऑफ सीपीयू विच डू पर्टिकुलर टास्क इज कॉल्ड एज कोर। गेटिंग माई पॉइंट? सो नाउअडेज देयर आर मल्टी कोर प्रोसेसर, देयर आर मल्टी कोर प्रोसेसर। पहले के जमाने में यूनिकोर होते थे,
है ना? आई इन आई थ्री बेटा, व्हाट डू यू मीन बाय आई इन आई थ्री? दिस इज अ काइंड ऑफ क्वेश्चन व्हिच आई वुड लाइक टू टेल कि बॉस, ये आई थ्री, आई फोर, आई फाइव इज ए नेम, है ना? वी कैन नॉट से शरण के नाम के आगे का एस का क्या मतलब होता है. वी कैन नॉट टॉक लाइक दैट, राइट? यस, दिस इज अ नेम गिवन टू द सीपीयू ओन बाय द कंपनी विच ओन्स इट, है ना? जैसे हमारे मम्मी पापा, दे ओन अस, दैट इज वाई दे गिव अस नेम. सो लाइकवाइज इंटेल इज द कंपनी विच ओन्स सीपीयू, दैट इज वाई दे गिव इट एज नेम i7, है ना? इट इंडिकेट्स नथिंग एल्स अपार्ट फ्रॉम द नेमिंग, यू नो, नॉमेनक्लेचर ऑफ दैट पर्टिकुलर थिंग. नॉमेनक्लेचर माना नाम देने का तरीका. अब उनका वो अपना पर्सनल तरीका है, वो i7 बोले, i5 बोले, i3 बोले, या वॉट एवर दे बोले, है ना? सो दैट इज नन ऑफ आर बिजनेस. वॉट आर बिजनेस इज लाइक टू अंडरस्टैंड वॉट इज द मीनिंग ऑफ मल्टी कोर एंड वॉट इज द मीनिंग ऑफ मोनो कोर. आई थिंक इट इज प्योरली क्लियर टू यू, है ना? Intel 7 पावर, वॉट एवर इट इज, वॉट एवर, देर आर सो मेनी नेम्स, देर आर सो मेनी सीपीयूज, यू माइट नॉट इवन बी नोइंग कि कितना कितना क्या क्या और होता है ना? सो आफ्टर दैट लेट अस लुक एंड लुक इन टू द सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइसेस. नाउ दिस टर्म इज ऑल्सो प्रिटी, यू नो, फैमिलियर टू अस. वॉट इज सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइसेस? वी हैव ऑलरेडी सीन अबाउट दैट. यू नो द प्राइमरी, लाइक प्राइमरी डिवाइसेस, सेकेंडरी डिवाइसेस आर यूज टू स्टोर लार्ज वॉल्यूम ऑफ डाटा, लार्ज वॉल्यूम ऑफ डाटा, और अल्टीमेटली वी कॉल इट एज टू स्टोर डाटा परमानेंटली, है ना? यस, व्हाट डू यू मीन अ फर्मवेयर? वेरी नाइस क्वेश्चन. सो प्लीज मैसेज मी इन द चैट, इन व्हाट्सएप चैट आई विल टेल यू, बट नॉट इन ग्रुप बेटा, बिकॉज इट विल डिस्टर्ब अदर्स. दैट इज आउट ऑफ आर सिलेबस क्वेश्चन, दैट इज वाई आई एम टेलिंग यू. इफ यू वॉन्ट टू नो दैट, जस्ट टेक्स्ट मी इन द चैट. ओके, आई विल डेफिनेटली टेल यू, नो नो इशू इन दैट. इफ दैट टॉपिक विल बी इन आर सब्जेक्ट और आर ऑफ आर कंसर्न, आई विल डेफिनेटली एक्सप्लेन इट इन आवर क्लास ऑल्सो. नो नीड टू दैट, राइट? येस येस येस, आई एम गेटिंग यू सार्थक. येस आई गॉट इट बेटा, दैट यू अंडरस्टूड. सो दिस डिवाइसेज आर जनरली थ्री कंपेयर्ड बाय देयर फाइव कॉस्ट पर स्टोरेज, है ना? वॉट डू यू मीन बाय कॉस्ट पर स्टोरेज? और बेसिकली वाई वी आर लर्निंग दिस मेमोरी स्टफ? द रीजन वी आर लर्निंग दिस मेमोरी स्टफ इज बेसिकली वी नीड टू सेव सम डाटा ऑलवेज, है ना? ऑलवेज इट इज रिक्वायर्ड दैट वी नीड टू सेव सम डाटा. एंड इफ वी वॉन्ट टू सेव द डाटा, देर आर टू थिंग्स, देर आर मीन्स, यू नो, टू पॉइंट्स कम हियर इन माइंड. लाइक डाटा मीन्स हाउ मच डाटा, है ना? हम लोग रिचार्ज भी करते हैं तो कंप्यूटर, वो रिचार्ज वाला भैया पूछता है, सर कितने वाला पैक? 10 वाला, 50 वाला, 100 वाला. तो दैट पैक क्यों, वो क्यों पूछता है ये पैक? क्योंकि आप 100 का पैक मार, ये तो आपको ज्यादा मेमोरी आएगा, है ना? और ज्यादा मेमोरी इन द सेंस ज्यादा नेटवर्क वाला डाटा मिलेगा आपको, राइट? और लाइक यू अंडरस्टूड, आई थिंक दैट इज प्रीटी क्लियर टू यू टू अंडरस्टैंड, है ना? सो व्हाट माय कंसेप्ट वाज, ये मेमोरी को हम लोग क्यों गिनते हैं ऐसा, ये इसका जो कंसेप्ट होता है ये ऐसा क्यों होता है कि लाइक मनी से हम लोग इसको कंपेयर क्यों करते हैं, है ना? कॉस्ट पर स्टोरेज इसको क्यों बोला जाता है, पर स्टोरेज यूनिट? क्योंकि अल्टीमेटली अगर आपको डाटा स्टोर करना है तो स्टोर करने के लिए आपको मेमोरी लगने वाली है, और अगर आपको मेमोरी लगने वाली है तो मेमोरी यू विल हैव टू स्पेंड फॉर मेमोरी. तो आई हैव टॉट यू द सेम थिंग इन क्लास 6 ऑल्सो, दैट हार्ड डिस्क और मैग्नेटिक टाइप ऑफ मेमोरीज आर देयर, जो कि काफी सस्ती होती है, जिनमें मैग्नेटिक डाटा या फिर ऑप्टिकल डाटा यूज होता है. आफ्टर दैट वी हैव लर्न अबाउट कैश, आफ्टर दैट वी हैव लर्न अबाउट बायोस, आफ्टर दैट वी हैव लर्न अबाउट रजिस्टर ऑल्सो. हाउ मेनी ऑफ यू रिमेंबर अबाउट रजिस्टर मेमोरी? यस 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 यस, वेरी नाइस, है ना? तो रजिस्टर मेमोरी वॉज ऑफ एक्चुअली बेसिकली इट वॉज
16 बिट मेमोरी और समटाइम्स 32 बिट मेमोरी, है ना, समटाइम्स 64 बिट मेमोरी. बट टिल नाउ 64 बिट मेमोरी रजिस्टर मेमोरी इज द लार्जेस्ट रजिस्टर विच वी यूज इन आर डे टू डे लाइफ एंड दैट इज वन ऑफ द मोस्ट कॉस्टलीस्ट मेमोरी. हाउ मच इट कॉस्ट सर? सर बेसिकली एक सीपीयू के अंदर सीपीयू का जो कॉस्ट होता है वो उसकी रजिस्टर मेमोरी पे डिपेंड करता है. तो नाउ डेज i7 सीपीयू यू कैन गेट इट इन 12,000. इट मीन्स दैट इफ योर i7 हैज रजिस्टर ऑफ 64 बिट, यू आर पेइंग फॉर दिस 64 बिट ऑफ रजिस्टर मेमोरी. सो द कॉस्ट ऑफ, है ना, कॉस्टली बस फास्टर, या दैट्स व्हाई इट इज कॉस्टली. बट द मेन पॉइंट मीन्स व्हाट वी गेट यू नो अगेंस्ट इट इज मोर स्पीड ऑफ कंप्यूटिंग, है ना. सो आर फर्स्ट सेकेंडरी डिवाइस इज HDD. HDD मीन्स बेटा हार्ड डिस्क ड्राइव. अब हार्ड डिस्क ड्राइव क्या होता है सर? ये तो हमने कभी सुना ही नहीं. हार्ड डिस्क ड्राइव ऐसा तो हो नहीं सकता बेटा कि लाइक यू विल से कि मैंने हमने सुना नहीं. आई हैव टोल्ड यू इन द लास्ट क्लास ऑल्सो, हार्ड डिस्क ड्राइव इज बेसिकली अ ड्राइव इन विच वी स्टोर आर डाटा, है ना. तो इसमें कोई भी डाटा जब स्टोर करने की बातें होती है, दो टाइप की बातें होती है भैया इसमें. दो टाइप की कौन सी बातें होती है? एक होता है मेमोरी को रीड करना और दूसरा होता है मेमोरी को राइट करना. रीड करना, राइट करना. अब इसको हम लोग कंपेयर, लाइक वी विल कंपेयर इट विथ आर डे टू डे लाइफ. अब रीड करने के लिए वी हैव टेक्स्ट बुक और राइट करने के लिए वी हैव नोटबुक, है ना. सो बट कंप्यूटर के पास तो ना टेक्स्ट बुक है बेटा ना नोटबुक है. फिर वो क्या करेगा? तो व्हाट इट विल डू, व्हाट इट विल बेसिकली यूज अ हार्ड डिस्क. हार्ड डिस्क इज अ डिवाइस व्हिच एनेबल्स अ कंप्यूटर टू रीड एज वेल एज राइट इनसाइड इट, है ना. जो भी डाटा, व्हाट एवर डाटा वी सेव इनसाइड अ कंप्यूटर, दैट डाटा वी कैन रीड विद द हेल्प ऑफ दिस हार्ड डिस्क, दैट्स HDD वी आर गोइंग टू कॉल इट हियर. एंड वॉट एवर डाटा वी राइट इन आर नोटबुक लाइक वाइज वी कैन राइट इन हार्ड डिस्क. तो वॉट एवर डाटा वी राइट वही वो रीड करके हमें बताएगा, वही डाटा हम रीड करेंगे. एंड वॉट एवर डाटा वी रीड एंड वॉट एवर चेंजेस वी मेड इन दैट डाटा वी रीड, वी कैन बेसिकली वंस अगेन वी राइट दैट डाटा, और वही वही वो वाइज वर्सा क्रॉस वो चलते रहता है ना. द सेम एक्शन इज देयर. सो बेसिकली वॉट इज HDD इन आर सिंपल बेसिक वर्ड्स? सर ये तो वो कंप्यूटर का टेक्स्ट बुक और नोटबुक है सर, इसमें कंप्यूटर पढ़ता भी है और लिखता भी है. सो वॉट इज बेसिकली हार्ड डिस्क? हार्ड डिस्क इज अ प्लेस वेयर कंप्यूटर सेव्स इट्स ओन डाटा एज वेल एज, मीन्स यूजर यूजर कैन सेव देयर पर्सनल फाइल्स इन दैट कंप्यूटर, है ना. ओके सो देयर आर हाउ मेनी टाइप्स ऑफ हार्ड डिस्क? सर बता तो दिया आपने हार्ड डिस्क है, बट कितने टाइप के हार्ड डिस्क होती है सर? सो इन एंशियंट टाइम मैग्नेटिक टेप्स, मीन्स आपको याद होगा जब हम लोग शायद आपने देखा होगा, नहीं देखा होगा पता नहीं, बहुत लोग होंगे जिनके घर पे मम्मा पापा के मैरिज की कैसेट होगी, पुराने जमाने की काली सी ऐसी एक डब्बा टाइप की कैसेट जो मम्मा और पापा वो DVR में लगाते थे. सो दैट कैसेट हैज अ स्ट्रिप, काले कलर की मैग्नेटिक स्ट्रिप. इस टाइप की स्ट्रिप में डाटा जब सेव होता था, इट वॉज वेरी चीपर एट दैट टाइम. उस चीज को भी एक इस टाइप से एक हार्ड डिस्क बनती थी जो सबसे सस्ती हार्ड डिस्क होती थी पहले के जमाने में. उसका शेप थोड़ा अलग होता था, हम लोग आगे जाके देखने वाले हैं, उसको भी देखेंगे, लाइक वी विल सी दैट थिंग ऑल्सो. आफ्टर दैट ये ऑप्टिकल डिवाइसेस से बनी हुई हार्ड डिस्क आई जो हम लोग अभी स्क्रीन पे देख पा रहे हैं सबसे ऊपर, ये होती है ऑप्टिकल डिवाइसेस से बनी हुई. और बेसिकली मैग्नेटिक स्ट्रिप्स नहीं यूज होती है इसमें, मैग्नेटिक डिस्क यूज होती है. अब सर डिस्क क्या होती है? सर बेटा थाली होता है ना, अपना घर पे हम लोग खाना खाते हैं, वो जो थाली होता है दैट थाली इज कॉल्ड एज डिस्क. उसी टाइप से मैग्नेटिक डिस्क बनी बनाई जाती है और इस हार्ड डिस्क के अंदर लगाई जाती है. तो यू यू माइट बी एबल टू सी हियर, ये जो आप ये गोल पोर्शन देख रहे हो ना, दैट इज मेड अप ऑफ बेसिकली मैग्नेटिक डिस्क. इसके अंदर डाटा स्टोर होता है. बट सर फिर ये डाटा इसमें स्टोर कैसे होता है?
सो दैट इज नॉट आवर बिजनेस टू अंडरस्टैंड हियर बेटा, बट वॉट बेसिकली द थिंग इज यू मस्ट अंडरस्टैंड वॉट हार्ड डिस्क इज, है ना. हार्ड डिस्क इज अ प्लेस वेयर कंप्यूटर स्टोर्स आर डाटा और इट्स ओन डाटा, है ना. तो हार्ड डिस्क आर ऑफ सो मेनी टाइप्स. बेसिकली द हार्ड डिस्क आर डिपेंडिंग अपॉन देयर वर्किंग ऑपरेशन. फर्स्ट ऑफ ऑल अ मैग्नेटिक स्ट्रिप हार्ड डिस्क इज देयर. आफ्टर दैट ऑप्टिकल ऑप्टिकल फाइबर ऑप्टिकल हार्ड डिस्क इज देयर, यू नो. आफ्टर दैट लाइक मैग्नेटिक डिस्क हार्ड डिस्क आर देयर. बट नाउ डेज बिकॉज दैट हार्ड डिस्क वेयर सो स्लो. मेरा बैग है ना. सो नाउ डेज क्योंकि ये जो हार्ड डिस्क थी जो हम लोग बहुत पहले के जमाने में यूज करते थे, नाउ डेज वी आर रिप्लेसिंग देम विथ मोर फास्टर हार्ड डिस्क. वी कॉल इट एज एस एस डी. अब व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन दिस थिंग एंड दिस थिंग? बेसिकली दिस थिंग हैज मैकेनिकल कंपोनेंट. मैकेनिकल कंपोनेंट्स का मतलब होता है इसमें वो मैग्नेटिक डिस्क रहती थी, वो घूमती थी, वो घूमती थी तो वो आवाज करती थी, उसमें कंपोनेंट्स लगते थे, वो घूमता फिरता रहता था और ये सब चलता था और उस वे से डाटा को रीड किया जाता था, है ना. बट हियर द न्यू जनरेशन थिंग इज कॉल्ड एज दैट इज कॉल्ड एज एस एस डी. एस एस डी स्टैंड फॉर सॉलिड स्टेट ड्राइव. वॉट डू मीन बाय सॉलिड स्टेट ड्राइव बेटा? ये सॉलिड स्टेट होता है, जैसे हमारा पेन ड्राइव होता है ना. अगर समझ लो मैंने 10-15 पेन ड्राइव एक साथ जोड़ दिए, मैंने जोड़ दिए 100-100 GB के 10 पेन ड्राइव, तो वो हो गए 1 TB के हो गए. ये जो 1 TB के पेन ड्राइव बने, इन सबको मैंने एक हार्ड डिस्क में एनक्लोज कर दिया और मैंने कह दिया भैया यही हमारी हार्ड डिस्क है. अब इस पेन ड्राइव में तो कोई घूमने वाली चीज नहीं होती है ना. दैट इज वाई दिस थिंग हैज नो मैकेनिकल पार्ट्स इनसाइड इट. आई थिंक द आइडिया इज प्रेटी क्लियर. इट इज एज गुड एज अवर पेन ड्राइव. ये अपने पेन ड्राइव जैसा ही होता है, बस थोड़ा कैपेसिटी इसका ज्यादा होता है. सर ये पेन ड्राइव जैसा होता है तो ये लगता कहाँ पे है बेटा? इसके लिए प्रॉपर चैनल होता है. वी कॉल इट एज पीसीआई चैनल और वी कॉल इट एज साटा पोर्ट इन विच बेसिकली इट फिट्स, इट्स गेट फिटेड इनसाइड द कंप्यूटर. सो यहाँ तक मैंने आपको पढ़ने के लिए बोला था. आई थिंक द कंसेप्ट इज नाउ प्रेटी क्लियर अबाउट एस एस डी. इट इज वेरी क्लियर. इट इज वन ऑफ द फास्टेस्ट मेमोरी वी यूज नाउ डेज. एंड एस एस डीज आर एडवांस्ड वर्जन, एडवांस टाइप ऑफ मेमोरीज वी यूज इन आर कंप्यूटिंग नाउ डेज. बेसिकली दिस कंप्यूटर दिस एस एस डीज आर मेड अप ऑफ सिलिकॉन. वंस अगेन दैट इज सेमी कंडक्टर डिवाइस. तो जहाँ भी हमने आज तक पढ़ा है सेमी कंडक्टर डिवाइस का कंसेप्ट आया, ये मेमोरीज फास्ट होती है ना. सो ये जो मेमोरीज होती है ये काफी फास्ट मेमोरीज होती है, सेमी कंडक्टर मेमोरीज. सो बेसिकली दिस एस एस डीज आर काइंड ऑफ सेमी कंडक्टर मेमोरीज. अबाउट एस एस डीज, दिस इज काइंड ऑफ हार्ड डिस्क विच इज मेड अप ऑफ सेमी कंडक्टर आइटम्स, सेमी कंडक्टर एलिमेंट्स. इट इज टिपिकली मोर रेजिस्टेंट टू फिजिकल शॉक. इट रन साइलेंटली बिकॉज इट हैज नो मैकेनिकल पार्ट्स. इट हैज क्विकर एक्सेस टाइम. एक्सेस टाइम का मतलब क्या? अगर मेरे पास डाटा है तो वो डाटा का जो डाटा मुझे वापस मिलने वाला है वो बहुत जल्दी मिलता है इसमें, क्योंकि इसमें वो रोटेटिंग पार्ट्स नहीं होते, वो घूमते नहीं है. अब घूम नहीं रहे हैं तो वो डाटा को गेन करने में उसको कम टाइम लग रहा है. जैसे पेन ड्राइव लगाओ तो फट से डाटा मिल जाता है, लाइक है ना. माइक कोई अनम्यूट नहीं करेगा बेटा? नोबडी विल अनम्यूट द माइक, है ना. देन रेगुलर हार्ड डिस्क, या एस एस डीज आर मोर एक्सपेंसिव देन रेगुलर हार्ड डिस्क एज दे आर न्यूअर एंड डेवलपिंग टेक्नोलॉजी. ठीक है. सो आई थिंक यहाँ तक यू आर क्लियर मीन्स विथ एवरीथिंग व्हाट एवर आई हैव टोल्ड यू, है ना. तो आई थिंक दैट दिस थिंग्स आर प्रेटी क्लियर टू यू टिल द टाइम. मैं आगे में आपको ये बताना चाहूंगा कि यहाँ तक अगर आपको क्लियर है दैट यू विल राइट डाउन इन व्हाट्सएप, है ना. कि आप मेरे को ये बताओगे कि आपको कोई क्वेरीज है या डाउट्स है तो आप मुझे व्हाट्सएप ग्रुप
पे करने के बजाय, क्योंकि ग्रुप में आप एक मैसेज करते हो 90 लोग डिस्टर्ब हो जाते हैं, आप मुझे पर्सनली आप क्वेरीज पूछ सकते हो, या फिर गूगल क्लासरूम में आप मेरी क्वेरीज पूछ सकते हो, जो भी आपको लगता है कि सर नहीं आज की क्लास में ये था वो था, वॉट एवर दैट, यू कैन राइट मी इन द व्हाट्सएप एज वेल एज इन द क्लासरूम, है ना। अपार्ट फ्रॉम दैट बेटा, अभी नेक्स्ट जो हमारा सेशन होगा उसके लिए मैं आपको अभी से बता देता हूँ कि आपको ये रीड करके आना, दैट्स व्हाट आई एम एक्सपेक्टिंग फ्रॉम यू पीपल।